Good morning, children. Today we are going to start new chapter of your class, that is chapter 10, mensuration. Okay, in this chapter, let me tell you that which topics we will be covering. This chapter, first of all, we have to understand this word. The meaning of this word is related to the word measurement. Okay? Simply you can say whatever measurement we are doing and whatever calculation we will do, that all will come under the topic mensuration. Okay? Now in this topic we will cover perimeter. The basic concept covered in this chapter is perimeter and area. Now first of all, let us understand the difference between, the basic difference between perimeter and area. What happens, student? You have read one problem. ठीक है, problem पढ़कर हमें ये पता ही नहीं लगता है that whether we have to find perimeter or area. So I will give you some conditions, okay? And you have to think that whether we should find perimeter for this or we should find area for this, okay? Now supposingly you are having one garden, okay? You are having one mini kitchen garden. Now this kitchen garden is supposedly rectangular in shape. As you all can see the shape, opposite sides are equal. When opposite sides are equal, then this shape is rectangle. Now in this rectangular garden, supposedly you want to fence it around. Fence means you want to cover this garden. जिसे हमारे गार्डन को हम प्रोटेक्ट करने के लिए क्या करते हैं, वायरिंग करवाते हैं ना साइड साइड से, तो वो वायरिंग करवानी है आपको. ठीक है, वायरिंग कहाँ करवाएंगे आप? बाउंड्री पे. यहां पे हम क्या कराएंगे? वायरिंग. दिस इज कॉल्ड फेंसिंग. फेंसिंग, ठीक है, मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, फेंसिंग. फेंसिंग मीन्स वी वॉन्ट टू जस्ट कवर दिस गार्डन विथ सम वायर. ओके, वी वॉन्ट टू प्रोटेक्ट दिस गार्डन. सो फॉर फेंसिंग वट इज रिक्वायर्ड? We are moving along the boundary. ठीक है, फेंसिंग करने के लिए हम बाउंड्री के अलॉन्ग मूव कर रहे हैं. ठीक है, अनदर एग्जाम्पल, सपोजिंगली योर आर्ट टीचर हैज गिवन अ टास्क टू यू टू मेक अ फोटो फ्रेम. ठीक है, फोटो फ्रेम आपको बनानी है. नाउ यू वॉन्ट टू डेकोरेट दिस फोटो फ्रेम विथ सम रिबन. ओके, नाउ यू वॉन्ट टू प्लेस द रिबन अलोंग द बाउंड्री ऑफ दिस फोटो फ्रेम. ठीक है, अभी जो मैंने दो कंडीशन बात की जिसमें हमें बाउंड्री पे मूव करने की जरूरत हो रही है. सो वेन एवर वी आर कवरिंग द बाउंड्री ऑफ एनी फिगर, वी यूज टू से दैट वी आर फाइंडिंग पेरीमीटर ऑफ दैट फिगर. ओके, सो वॉट इज पेरीमीटर? पेरीमीटर इज द सम ऑफ लेंथ, the sum of lengths of boundary of a closed figure. ठीक है, mostly हम किसकी बात कर रहे हैं? closed figure की बात करें, मतलब वो figure पूरी तरीके से बंद होना चाहिए. the sum of lengths of boundary of a closed figure is called perimeter. क्या बोलते हैं उसको हम? perimeter. तो perimeter वर्ड सुनते ही आपके दिमाग में क्या वर्ड आना चाहिए? बाउंड्री. पेरीमीटर जैसे ही सुनो हमारे दिमाग में क्या आना चाहिए? बाउंड्री. कि पेरीमीटर का रिलेशन है बाउंड्री से, हमें सिर्फ बाउंड्री बाउंड्री पे मूव करना है. या कहीं किसी क्वेश्चन में ऐसी रिक्वायरमेंट हो दैट वी हैव टू फाइंड द सम ऑफ द लेंथ ऑफ द बाउंड्री, मीन्स वी हैव टू कैलकुलेट द पेरीमीटर ऑफ दैट फिगर. ओके, नाउ व्हाट इज एरिया? व्हाट इज एरिया? नाउ द नेक्स्ट टास्क इज सपोजिंगली you want to plant flowers in this garden or you want to plant vegetables, fruits, whatever plantation we will do, plantation we will do in this surface. Okay, similarly for another example also, the size of photo which will be placed in this photo frame or the surface of the photo. Okay, so the surface of the photo and the plantation requires area. ठीक है, एरिया जो वो सरफेस कवर हो रहा है. ओके, सो हाउ वी कैन डिफाइन एरिया? एरिया वी कैन डिफाइन
the surface, or we can say the plane surface, the plane surface covered by a closed figure, by a closed figure is called एरिया. ठीक है, तो एरिया की बात की जाए तो हमारे दिमाग में क्या आना चाहिए, सरफेस. सो वेन एवर यू विल रीड द प्रॉब्लम, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू थिंक दैट वेदर यू हैव टू फाइंड पेरीमीटर, पेरीमीटर इज नीडेड, और एरिया इज नीडेड. फॉर्मूला वी विल लर्न लेटर. टूडे आई एम गिविंग यू वन एक्टिविटी, ओके, विच यू हैव टू परफॉर्म. वॉट एक्टिविटी यू ऑल हैव टू डू, स्मॉल एक्टिविटी आई एम गिविंग यू. You all must be having graph paper with you. Okay, graph paper आप सभी के पास होगा. So you can take that graph paper, take one complete graph paper, and then you have to put your hand like this on the graph paper. Okay, then what you will do with your pencil, you have to do it with pencil. With your pencil, you will trace your hand on that graph paper. Okay, like I am doing. Fine. In this way, I have traced my hand on the graph paper. The name of the activity is find area of my palm. This is your palm, okay? So find area of my palm. So this is the palm which you have traced on the graph paper. So when you will look at the graph paper, you will find that graph paper is divided in स्क्वायर बॉक्सेस. ठीक है, ऐसे करके ग्राफ पेपर में बहुत सारे स्क्वायर बॉक्सेस बने हुए होंगे. ठीक है, और ये आपका हैंड है. नाउ हाउ यू हैव टू काउंट इट. ठीक है, अब आपको अपने हाथ की जो बाउंड्री होगी, इस बाउंड्री के अंदर वाले सारे स्क्वायर्स देखने हैं, इस बाउंड्री के सिर्फ अंदर अंदर. ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल काउंट द कंप्लीट स्क्वायर्स, कंप्लीट स्क्वायर्स. ठीक है, जो पूरे पूरे आ रहे हैं उनपे आप क्या करते जाओगे, टिक लगा के काउंट करते जाओगे, लाइक 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, okay, 21. सो लाइक दैट, बाय प्लेसिंग टिक वी विल काउंट कंप्लीट स्क्वायर्स. नाउ द सेकेंड विल बी फॉर incomplete squares. One is complete and second one is incomplete. ठीक है, incomplete में कुछ होंगे जो कि आधे होंगे, almost half, कुछ होंगे जो कि आधे से ज्यादा होगा, कुछ होगा जो कि आधे से कम होगा. ठीक है, तीनों condition लेनी है. Either we can take half, more than half or less than half, and we will mark it with dot. Okay, like 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Like that you will start marking incomplete. Complete squares we will mark with tick. Okay. Incomplete we will mark with dot. Okay. तो ये दोनों चीजें आपको लिख देनी है. Now for area, for finding area, what you will do? Complete squares plus इनकम्प्लीट को आपको डिवाइड करना है टू से. जितने भी सपोजिंगली अगर 15 इनकम्प्लीट स्क्वायर है तो 15 को डिवाइड करोगे टू से. ठीक है, 10 इनकम्प्लीट स्क्वायर है, 10 को डिवाइड करोगे टू से. जो भी इनकम्प्लीट स्क्वायर्स है उनको आपको क्या करना है, टू से डिवाइड करना है. देन कंप्लीट स्क्वायर प्लस हाफ ऑफ इनकम्प्लीट स्क्वायर, इसको हम एड कर देंगे, वी विल गेट एरिया, एंड दैट एरिया विल बी इन स्क्वायर यूनिट. किसमें होगा, वो स्क्वायर यूनिट में होगा. देखिए, इसमें जो एक बॉक्स होता है ना, इसको हम बोलते हैं ना वन यूनिट. तो एक बॉक्स का एरिया क्या होता है, वन स्क्वायर यूनिट. ओके, वन स्क्वायर यूनिट. स्क्वायर क्यों, क्योंकि इसमें देखो दोनों साइड मल्टीप्लाई हो जाएंगे ना, इसको हम बोलते हैं वन यूनिट. सिर्फ एक साइड को, दो साइड हो गया तो उसका स्क्वायर हो गया. ठीक है, तो पहले आप कंप्लीट स्क्वायर को काउंट करोगे टिक टिक से, इनकम्प्लीट स्क्वायर्स को काउंट करेंगे हम डॉट डॉट से. एरिया निकालने के लिए कंप्लीट स्क्वायर का प्लस हाफ ऑफ इनकम्प्लीट स्क्वायर. ओके, देन ऑन एडिंग आई विल गेट
the total area of my palm. So you all have to complete this activity. This is also one method of calculating the area for irregular shapes. Okay, now for perimeter and area of some standard shapes, we will discuss in our next class. Thank you so much, children.